हेलो दोस्तों, मैं स्वागत करता हूँ मेरे चैनल पे। मैं आज आपके लिए लाया हूँ महिंद्रा बोलेरो का रिव्यू एक्स्ट्रा लॉन्ग का, जो 1700 टन पार्सिंग आती है और पिकअप ट्रक आता है, 9 फीट लंबा आता है और इसमें वही 2500 सीसी का इंजन आता है, 2.5 लीटर M2 DICR इंजन, जो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा पावर रिलीज़ करता है, जिसका पावर है 70 PHP और मैक्सिमम टॉर्क है 200 Nm। काफ़ी अच्छी गाड़ी है, आप देख लो भाई, एक बार बॉडी पे नज़र डालो। ये एक्स्ट्रा लॉन्ग है दोस्तों, एक्स्ट्रा लॉन्ग। ये करीबन 9 फुट की आती है। इसमें जो डाले की जो साइज होती है ये भी बड़ी होती है। टायर भी बड़े आते हैं इसमें। 1700 टन पार्सिंग आती है। ये अंदर का केबिन है गाइस। देखिए दोस्तों, ये लाइट पीछे की बैक लाइट, इसमें भी शीशा पूरा ही आता है, खुलता नहीं है। ये स्टोरेज, ये कंपनी फिटेड पे टेप, ये हजार लैंप, 3 स्पोक स्टीयरिंग व्हील, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। नीचे कवर नेट दी हुई है, कंपनी फिटिंग है सर। 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स। मैं आपको इग्निशन ऑन करके दिखा देता हूँ क्या क्या इंफॉर्मेशन आती है। ऊपर पेट्रोल का आ रहा है, फ्यूल का, नीचे टेम्परेचर का, इधर पेट्रोल का, इधर बैटरी का निशान और RPM मीटर नहीं है इसमें, आप देख सकते हैं। ये डोर, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। प्लास्टिक भी अच्छी है, फिस्ट एंड फिनिश भी काफ़ी अच्छी है। प्लास्टिक भी अच्छी क्वालिटी का यूज़ किया हुआ है, क्रोम जैसा कलर है इसमें, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी प्रीमियम फील देता है। वारंटी सीट इसमें डबल आती है, पीछे 2 बंदे आराम से बैठ सकते हैं कंफर्टेबली। और ये सिंगल है जिसके हेडरेस्ट भी है, एडजस्ट के साथ ऊपर नीचे हो सकता है। सीट बेल्ट दोनों तरफ है। ये इसकी की है, जिसको महिंद्रा बोलती है सक्सेस की। मैं आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ केबिन नॉइस कैसी आती है इसके अंदर। ऑन हो चुकी है गाड़ी, सुन सकते हो आप आवाज़, इतनी ज़्यादा नहीं है, काफ़ी अच्छी नॉइस है। डीजल गाड़ी में हालांकि इतनी होती ही है। ये हेडलाइट लेवलर ऊपर नीचे करने के लिए, ये हेडलाइट से बंद चालू करने के लिए, और ये वाइपर के लिए। ये कोल्ड स्टोरेज दी है, फ़ोन आ सकता है किसमें। इस गाड़ी को आपको चला के दिखा देता हूँ अब। काफ़ी अनलोबल सी रोड है, आप देख सकते हैं, कोई अच्छी रफ रोड है, कोई इतनी ज़्यादा नहीं है। खड्डे वड्डे इतने महसूस नहीं होते, अगर आप पाटे बनवा दोगे तो बाद में कह नहीं सकते, पर अभी गाड़ी एकदम सॉफ्ट है, चलने में काफ़ी अच्छी है, स्मूथ है एकदम। स्टीयरिंग भी काफ़ी स्मूथ है, आप देख सकते हैं। हैंडलिंग भी काफ़ी अच्छी है, गाड़ी कूदती भी नहीं है जैसे कि, लेकिन आप अगर इसमें पाटे बना दोगे तो आपके पेट में दर्द करने लग जाएगी और बहुत ज़्यादा कूदेगी ये गाड़ी। लेकिन अभी चलने में काफ़ी अच्छी है गाड़ी, आप देख सकते हैं। पिकअप भी काफ़ी इसका अच्छा है, एकदम स्टीयरिंग भी एकदम सॉफ्ट है। ब्रेक पेडल वेडल एकदम आरामदायक है, इसमें ब्रेक भी काफ़ी सॉफ्ट है। क्लच भी एकदम, गियर भी काफ़ी आराम स्मूथ पड़ जाता है एकदम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप ले सकते हैं आराम से इस गाड़ी को। आप 100-150 किलोमीटर 200 किलोमीटर चलाओ तो आपको कोई थकान भी महसूस नहीं होगी। सीट भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। तो गाइस आप ये गाड़ी आराम से ले सकते हैं, कोई देखिए, ये देखा रोड इतनी खास है, आप आवाज़ सुन रहे होगी,
आराम से चल रही है गाड़ी, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। काफ़ी इतनी अच्छी रोड नहीं है, साइड की रोड है इसलिए ख़राब रोड है। तो आप देख सकते हैं खड्डे कच्चों में भी इसका पता नहीं चलता है, आराम से गाड़ी ऑब्जर्व कर लेती है खड्डे भी। तो आप एक बार टेस्ट ड्राइव ले सकते हैं महिंद्रा के शोरूम में जाके। गाड़ी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी कोई आवाज़ नहीं है, काफ़ी मक्खन जैसी चलती है एकदम। गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें प्लीज़ गाइस।